हाय फ्रेंड्स, मैंने ये फ़ैन को पेंटिंग किया हुआ है। देखिए, फर्स्ट कोट में लगा रहा हूँ। ये ग्रे कलर का था, पूरा रस्ट हो चुका था फ़ैन। अब इसे देखिए कैसा मैं न्यू फैशन बनाता हूँ। फर्स्ट कोट हो चुका है, अब सेकेंड कोट सूखने के बाद देखिए सेकेंड कोट लगा रहा हूँ। सेकेंड कोट में मस्त फिनिशिंग आई हुई है। ये मैं रॉयल लग्जरी इमल्शन में लग कर रहा हूँ। देखिए ब्लू बॉर्डर दे चुका हूँ। देखिए मेरा फाइनल हो चुका है। फ़ैन एकदम कंप्लीट हो चुका है पेंटिंग से। देखिए मैंने ड्रम को डिज़ाइन किया हुआ है और मस्त फिनिशिंग लग रहा है। वो थोड़ा टचअप करके वॉल पर फिट कर दिया हुआ है। देखिए कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। सब्सक्राइब